पद्मवान निशानासनी ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। ओम श्री कुबेर देवता सुकुबेर देवता नमः। ओम श्री गौरभ्याम श्री गौरभ्याम याकुन्नेतु सारदर श्री तपतिर्मासना। ओम याकुन्नेतु सारदर श्री तपतिर्मासना। ओम श्री हनुमते नमः श्री हनुमते नमः। श्री राम राम मित्र मे राम नाम सहितनाम तुलसीनाम नाम नाम ने दुर्गासने तो प्रणवचिनी सनासनी अन्यम परम ज्ञान लोकलमास रूपे धर्मान पद दुर्गमस्या। ओम शिव गौरभ्याम विष्णुभ्याम सलितम तुलसीभ्याम नमः। राम जय राजा राम, राम राम जय सीताराम। शंभु प्रसाद सुमत हे होल से, रामचरितमानस कवि तुलसी। करे मनोहर मते अनुहारे, सुजन सुचते सुन ले हो सुधारे। श्री शिव जी की कृपा से उसके हृदय में सुंदर विद्य का विकास हुआ, जिससे वह तुलसीदास श्री रामचरित मानस का कवि बना। अपनी बुद्धि के अनुसार तो वह उसे मनोहर ही बनाता है, किंतु फिर भी है सज्जनों, सुंदर चित्त से सुनकर इसे आप सुधार कीजिए। सुमति भूमि बथल हृदय अगाधो, वेद पुराण उदति घन साधो। बरसे राम सुजस बर बारी, मधुर मनोहर मंगलकारी। सुंदर बुद्धि भूमि है, हृदय ही उसमें गहरा स्थान है, वेद पुराण समुद्र है और साधु संत मेघ हैं। वे साधु रूपी श्री राम जी के यश का गुणगान मनोहर तरीके से मंगलकारी जल की वर्षा करते हैं। लीला सगुन जो कहें बखानी, सोई स्वच्छता करें मलहानी। प्रेम भगति जो बरन न जाए, सोई मधुरता सुशीतलताई। सगुन लीला जो विस्तार से वर्णन करते हैं, वही राम सुयस रूपे जल की निर्मलता है, जो मल का नाश करते हैं। और जिस प्रेम भक्ति का वर्णन नहीं किया जा सकता है, वही इस जल की मधुरता और सुंदर शीतलता है। सो जल सुकृत सालिहित होए, राम भगत जन जीवन सोए। मेधा मही गत सो जल पावन, सकिल श्रमण मग चलो सुहावन। भरो सुमानस सुतल चिराना, सुखद शीत सी रुचि चारु चिराना। वह जल सत्कर्म रूपी थान के लिए हितकारी है, और श्री रामचंद्र जी के भक्तों का तो जीवन ही है। वह पवित्र जल बुद्ध रूपी पृथ्वी पर गिरा और सिमट कर सुहावने कान रूपी मार्ग से चला, और मानस रूपी श्रेष्ठ स्थान में भरकर वही स्थिर हो गया। वही पुराण होकर सुंदर रुचिकर शीतल और सुखदायी हो गया। राम राम जय राजा राम, राम राम जय सीताराम। राम राम जय राजा राम, राम राम जय सीताराम। सुटी सुंदर संवाद बर बिरचे बोध विचार, ते यही पावन सुबग सर पा घाट मनोहर चार। श्री राम मैं सब जग जाने, करहु प्रणाम जोर जुग पाने। इस कथा में बुद्ध से विचार कर जो चार अत्यंत सुंदर और उत्तम संवाद, भुसुंड गरुण जी का संवाद, शिव पार्वती जी का संवाद, याज्ञवल्क्य भरद्वाज जी का संवाद और तुलसीदास और संत का संवाद रचे हैं, वही इस पवित्र और सुंदर सरोवर के चार मनोहर घाट हैं। सप्त प्रबंध सुभग सोपाना, ज्ञान नयन निरखत मन माना। रघुपति महिमा अगुने अबाधा, बरनब सोई बर बारी अगाधा। 7 कांड ही इस मानस सरोवर की सुंदर 7 सीढ़ियां हैं, जिनके ज्ञान रूपी नेत्रों से देखते ही मन प्रसन्न हो जाता है। श्री रघुनाथ जी के निर्गुण प्राकृतिक गुणों से अतीत और निर्बोध महिमा जो वर्णन किया जाएगा, वही इस सुंदर जल की अथाह गहराई है। राम सिय जस सलिल सुधासम, उपमा बीच विलास मनोरम। पुर इने सगन चारु चौपाई, जुगति मंजु मन सीप सुहाई। श्री रामचंद्र जी और सीता जी का यह अमृत के समान जल है। इसमें जो उपमाएं दी गई हैं, वही तरंगों का मनोहर विलास है। सुंदर चौपाइयां ही इसमें घनी फैली हुई पुरीन कमलनी हैं, और जो कोकता की युक्तियां सुंदर मणि उत्पन्न करने वाली सुहावनी सीपियां हैं। छंद सोरठा सुंदर दोहा, सोई बहुरंग कमल कुल सोहा।
अरत अनूप स्वभाव सुभासा, सोई पराग मकरंद सुबासा। जो सुंदर छंद सोठे और दोहे हैं, इसमें बहुरंग कमलों के समूह सुशोभित हैं। अनुपम अर्थ, ऊंचे भाव, सुंदर भाषा है, पराग और मकरंद और सुगंध है। सुकृत पुंज मंजुले अलिमाला, ज्ञान विराग विचार मनाला। धुनि और में कवित गुण जाति, मीन मनोहर ते बहुभांति। सत्कर्मों के पुत्र भौरों की सुंदर पंक्तियां हैं। ज्ञान वैराग्य और विचार हंस हैं। कविता की ध्यान वक्रोक्त गुण और जाति ही अनेक प्रकार की मनोहर मछलियां हैं। अर्थ धर्म कामादिक चारी, कहब ज्ञान विज्ञान विचारी। नौरस जब तप जोग विरागा, ते सब जलचर चारु तणागा। अर्थ धर्म काम मोक्ष ये चारों ज्ञान विज्ञान का विचार के कहना, काव्य के नौरस, जप तप योग और विराग के प्रसंग, ये सब इस सरोवर के सुंदर जलचर जीव हैं। सुकृत साधु नाम गुण गाना, ते विचित जल विहग समाना। संत सभा चौ दिशि और आई, श्रद्धा ऋतु बसंत सम गाई। सुकृति पूर्णात्मा जनों के, साधुओं के और श्री राम नाम के गुणों का ज्ञान ही विचित्र जल पक्षियों के समान है। संतों की सभा ही इस सरोवर के चारों ओर की अमराई है और श्रद्धा बसंत ऋतु के समान कही गई है। भगत निरूपण विविध विधाना, क्षमा दया दम लता बिताना। समझम नियम फूल फल ज्ञाना, हरिपद रते रस वेद बखाना। नाना प्रकार से भक्ति का निरूपण और क्षमा दया दम इंद्रिय निग्रह लताओं के मंडप हैं। उनका निग्रह यम अहिंसा सत्य अस्तेय ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह नियम शौच संतोष जप तप स्वाध्याय ईश्वर प्राण निधान ही उनके फूल हैं, ज्ञान फल है और श्री हरि के चरणों में प्रेम ही इस ज्ञान रूपी फल का रस है। ऐसे वेदों ने कहा है। औरों कथा अनेक प्रसंगा, तै सुख पिक बहु रंग विहंगा। इस रामचरित मानस में और भी अनेक प्रकार के प्रसंग कथाएं हैं। वे ही इसमें तोते कोयल और आदि रंग बिरंगे पक्षी हैं। पुलक बाटिका बाग वन, सुख सुविहंग विहार। माली सुमन स्नेह जल, सिंचत लोचन चार। सिय राम मैं सब जग जानी, करो प्रणाम जोर जुग पानी। राम राम जय जय सीताराम, राम राम जय जय राजा राम, राम राम जय जय सीताराम। कथा में जो रोमांच है वाटिका बाग और वन है, और जो सुख होता है वही सुंदर पक्षियों का विहार है। निर्मल मन ही माली है और प्रेम रूपी जल से सुंदर नेत्रों द्वारा इसका सींचता है। जे गाँव ही चरित सम्हारे, ते टाल चतुर रखवारे। सदा सुनई सादर नर नारी, ते सुर बर मानस अधिकारी। जो लोग इस चरित्र की सावधानी से गाते हैं और वे ही इस तालाब के चतुर रखवाले हैं, और जो स्त्री पुरुष सदा आदर पूर्वक इसे सुनते हैं, वे ही इस सुंदर मानस के अधिकारी उत्तम देवता हैं। अति खल जे विषयी बग कागा, ऐसर निकट न जाई अभागा। सम्मुख वेग से वार समाना, यहाँ न विषय कथा रस नाना। जो अति दुष्ट और विषयी हैं, वे अभागे बगुले और कौवे हैं, जो इस सरोवर के समीप नहीं जाते, क्योंकि वहां घोंगे मेढक सेवान के समान विषय रस की नाना कथाएं नहीं हैं। तेहि कारण आवते ही हारे, कामे काक बलाक बिछारे। आवते सर अति कठिनाई, राम कृपा बिन आए न जाए। इसी कारण बेचारे कौवे और बगुले रूपे विषयी लोग यहाँ आते हुए हृदय में हार मान लेते हैं, क्योंकि इस सरोवर तक आने में कठिनाई बहुत है। श्री रामचंद्र जी की कृपा बिना यहाँ वहां नहीं आया जाता। कठिन कुसंग कुपत कराला, तिनके बचन बाग हरि ब्याला। ग्रह कारज नाना जंजाला, ते अति दुर्गम शैल विसाना। घोर कुसंगी भयानक बुरा रास्ता है। उन कुसंगियों के वचन ही बाघ सिंह और सौंप हैं। घर के काम काज और गृहस्थी के भांति भांति के जंजाल ही अत्यंत दुर्गम बड़े बड़े पहाड़ हैं।
बन बहु विषम मोह मद माना, नदी कुतर्क भयंकर नाना। मोह मद और मान ही बहुत से बीहड़ बन है, और नाना प्रकार के कुतर्क ही भयानक नदियां हैं। जे श्रद्धा संबल रहे नहीं संतन कर सान, तिन कहो मान से अगम अति जिन्हें न प्रिय रघुनाथ। जिनके पास श्रद्धा रूपी राह खर्च नहीं है, संतों का साथ नहीं है, जिनके श्री रघुनाथ जी के प्रिय नहीं है, उनके लिए यह मानस अत्यंत ही अगम है। अर्थात श्रद्धा सत्संग भगवत प्रेम के बिना कोई इसको नहीं पा सकता। श्री राम मैं सब जग जानी, करहु प्रणाम जोरि जुग पानी। जो कर कष्ट जाय पुनि कोई, जातहि नींद जुड़ाई होई। जड़ता जान विषम उर लागा, गयो न मज्जन पाओ अभागा। यदि कोई मनुष्य कष्ट उठाकर वहां तक पहुंच भी जाए, तो वहां जाते ही उसे नींद रूपी जोड़ी आ जाती है। हृदय में मूर्खता रूपी बहुत कड़ा जाड़ा लगने लगता है, जिससे वहां जाकर भी वह अभागे स्नान नहीं कर पाता है। कर न जाई सर मज्जन पाना, फिर आवे समेत अभिमाना। जो बहोरे को पूछने आवा, सर निंदा करता ही बुझावा। उससे उस सरोवर में स्नान और जलपान तो किया नहीं जाता, वह अभिमान सहित लौट आता है। फिर यदि कोई उससे पूछने आता है, तो वह अपने अभाग्य की बात न कहकर सरोवर की निंदा करके उसे समझाता है। सकल बेग व्याप नहीं ते ही, राम सुकृपा बिलो कहीं जे ही। सोई सादर सर मज्जन करई, महाघोर ताप न जनई। वे सारे विघ्न उसको नहीं व्यापते, जिसमें श्री रामचंद्र जी के सुंदर कृपा की दृष्टि देखते हैं। वह आदर पूर्वक इस सरोवर में स्नान करता है और महान भयानक त्रिताप से, आध्यात्मिक आदि दैविक आदि भौतिक तापों से नहीं जलता है। ते नर ऐसर तजय न काओ, जिनके रामचरण भले भाओ। जो नहाए चह ऐसर भाई, सो सतसंग करे मन लाए। जिनके मन में श्री रामचंद्र जी के चरणों में सुंदर प्रेम है, वे इस सरोवर को कभी नहीं छोड़ते हैं। हे भाई, जो इस सरोवर में स्नान करना चाहे, वह मन लगाकर सत्संग करे। असमानस मानस चक चाहे, भय कवि बुद्धि विमल अवगाहे। भयो हृदय आनंद उछाहो, उमगे प्रेम प्रमोद प्रभाहो। ऐसे मानस सरोवर को हृदय के नेत्रों से देखकर और उसमें गोता लगाकर कवि की बुद्धि निर्मल हो गई। हृदय में आनंद उत्साह भरा गया, प्रेम तथा आनंद का प्रवाह उमड़ गया। चली सुबह कविता सरिता सो, राम विमल जस जल भरिता सो। सरजू नाम सुमंगल मूला, लोक वेद मत मंजुल कोला। इससे वह सुंदर कविता रूपी नदी वह निकली, जिसमें श्री राम जी का निर्मल यश रूपी जल भरा है। इस कविता रूपी नदी का नाम सरयू है, जो संपूर्ण सुंदर मंगलों की जड़ है। लोक मत और वेद मत, इसमें दो सुंदर किनारे हैं। नदी पुनीत सुमानस नंदिनी, कलिमल तन तरो मूल निकंदनी। यह सुंदर मानस सरोवर की कन्या सरयू नदी बड़ी पवित्र है और कलयुग के छोटे बड़े पाप रूप तिनकों और वृक्षों को जड़ से उखाड़ फेंकने वाली है। श्रोता त्रिविध समाज पुर, ग्राम नगर दुह कोल। संत सभा अनुपम अवध, सकल सुमंगल मोल। श्री राम मैं सब जग जाने, करो प्रणाम जोर जुग पाने। तीनों प्रकार के श्रोताओं का समाज ही इस नदी के दोनों किनारों पर बसे हुए पूर्वे गांव और नगर हैं। संतों की सभा ही सब सुंदर मंगलों की जड़ अनुपम अयोध्या है। राम भगत सुर सरितहि जाई, मिली सुकीर्ति सरज सुहाए। सानुज राम समरज सुपावन, मिलो महानद सोन सुहावन। सुंदर कीर्ति रूपे सुहावन सरयू जी राम भक्ति रूपे गंगा जी में जा मिली। छोटे भाई लक्ष्मण सहित श्री राम जी के युद्ध का पवित्र यश रूपे सुहावना महानाद सोन इसमें आ मिला। जुग बिच भगत देव धुनि धारा, सोहति सहित सुबिरति विचारा। त्रिविध ताप त्रासकति मुहाने, राम स्वरूप सिंधु समुहाने। दोनों के बीच में भक्ति रूपी गंगा जी की धारा ज्ञान और वैराग्य के सहित शोभित हो रही है। ऐसे तीनों तापों को डराने वाली यह तिमुहानी नदी राम स्वरूप
रूपिणी समुद्र की ओर जा रही मिली है। मानस मूल मिली सुरसरहि, सुनत सुजन मन पावन करहि। बिच बिच कथा विचित्र विभागा, जनु सर तीर तीर बन बागा। इस खेत रूपी सरयू का मूल मानस श्री रामचरित है और यह राम भक्ति रूपी गंगा जी में मिली है, इसलिए यह सुनने वाले सज्जनों को मन को पवित्र कर देगी। इसमें बीच बीच में जो भिन्न भिन्न प्रकार के विचित्र कथाएं हैं वे ही मानव नदी वर के आसपास के वन और बाग हैं। उमा महेश विवाह बराती, ते जलचर अगणित बहुभांति। रघुबर जन में आनंद बधाई, भवर तरंग मनोहर ताए। पार्वती जी और शिव जी के विवाह की बराती इस नदी में बहु प्रकार के असंख्य जलचर जीव हैं। श्री रघुनाथ जी के जन्म की आनंद बधाइयां ही इस नदी के भवन तरंगों की मनोहरताएं हैं। बाल चरित चौबंद के बनज विपुल बहुरंग, नपराने परिजन सुकृत मधुकर बार बिहंग। राम राम जय राजा राम, राम राम जय सीता राम। सिया राम मैं सब जग जाने, करहु प्रणाम जोर जुग पानी। चारों भाइयों को जो बाल चरित है वो ही इसमें खिले हुए राम रंग बिरंगे बहुत से कमल हैं। महाराज दशरथ तथा उनकी रानियां कुटुंबियों के सत्कर्म पूर्ण ही भ्रमर और जल पक्षी हैं। सीय स्वयंवर कथा सुहाई, सरित सुहावने सो छवि छाए। नदी नाव पटु प्रश्न अनेका, केवट कुशल उतर सविवेका। श्री सीता जी के स्वयंवर की जो सुंदर कथा है वही इस नदी में सुहावनी छवि छा रही है। अनेकों सुंदर विचारपूर्ण प्रश्न ही इस नदी की नावें हैं। उनके विवेक मुक्त युक्त उत्तर ही चतुर केवट हैं। सुनी अनुकथन परस्पर होए, पथिक समाज सो सरि सोए। घोर दार रघुनाथ निशानी, घाट सुभद्र राम बरबाने। इस कथा को सुनकर पीछे जो आपस में चर्चा होती है वही इस नदी के सहारे सहारे चलने वाले यात्रियों का समाज शोभा पा रहा है। परशुराम जी का क्रोध इस नदी की भयानक धारा है और श्री रामचंद्र जी के श्रेष्ठ वचन ही सुंदर बधे हुए घाट हैं। सानुज राम विवाह उछाहो, सो शुभ उमग सुखद सब काहो। कहत सुनत हर सही पुल काहि, ते सुकृति मन मुदित नहाई। भाइयों से श्री रामचंद्र जी का विवाह उत्सव ही इस कथा नदी की कल्याणकारिणी जड़ है और जो सभी की सुख देने वाली है। कहने सुनने में जो हर्षित पुलकित होते हैं वे पूर्ण महापुरुष हैं जो प्रश्न मन से इसमें नदी में नहाते हैं। राम तिलक हित मंगल साजा, परब जोग जन जुरे समाजा। काय कुमति कई केरी, परि जासु फल विपदि घनेरी। श्री रामचंद्र जी के राज तिलक के लिए जो मंगल साज सजाया गया वही मानो पर्व के समय इस नदी पर यात्रियों के समूह इकट्ठे हुए हैं। कैकेयी की कुबुद्धि ही इस नदी में काई है जिसके फलस्वरूप बड़ी भारी विपत्ति आ पड़ी है। सिया राम मैं सब जग जानी, करहु प्रणाम जोर जुग पानी। राम राम जय राजा राम, राम राम जय सीता राम। राम राम जय राजा राम, राम राम जय सीता राम। समन अमित उत्पात सबे, भरत चरित उपजप जान। कलि अग खल अवगुण कथन, तेजल मल बग कान। संपूर्ण अनगणित उत्पातों को शांत करने वाला भरत जी का चरित्र नदी तट पर किया जाने वाला जप यज्ञ है। कलयुग के पापों और दुष्टों के अवगुणों को जो वर्णन है वे इस नदी के जल का जो कीचड़ है और बगुले कौवे हैं। कीरत सरित छहो ऋतु रोरे, समय सुहावने पावन भोरे। हिम हिम शैल सुता से ब्याहो, शिशिर सुखद प्रभु जन्म उछाहो। यह कीर्ति रूपी नदी 6 ऋतुओं में सुंदर है। सभी समय यह परम सुहावनी अत्यंत पवित्र है। इसमें शिव पार्वती का विवाह हेमंत ऋतु है। श्री रामचंद्र जी के जन्म का उत्सव सुखद और शिशिर ऋतु है। वर्णव राम विवाह समाजो, जो सो मुद मंगलमय ऋतु राजो। ग्रीष्म दुसह राम बन गमनो, पंत कथा करे आतप पवनो। श्री रामचंद्र जी के विवाह समाज का वर्णन ही आनंद मंगलमय ऋतुराज बसंत है। श्री रामचंद्र जी का वन गमन दुसह ग्रीष्म ऋतु है। मार की कथा ही कड़े धो और लो है।
बरस घोर निशाचर रानी, सुरकुल साल सुमंगल कारी। राम राज सुख विनय बढ़ाए, बिसद सुखद सोई सरद सुहाए। राक्षसों के साथ घोर युद्ध ही वर्षा ऋतु है, जो देवकुल रूपी धान के लिए सुंदर कल्याण करने वाली है। रामचंद्र जी के राज्य काल का जो सुख, विनम्रता और बड़ाई है, वही निर्मल सुख देने वाली सुहावनी शरद ऋतु है। सती शिरोमन सी गुण गाथा, सोई गुण अमल अनुपम पाथा। भरत स्वभाव सुशीतल ताई, सदा एक रस बरन न जाए। सती शिरोमणि श्री सीता जी के गुणों की जो कथा है, वही इस जल का निर्मल और अनुपम गुण है। श्री भरत जी का स्वभाव इस नदी की सुंदर शीतलता है, जो सदा एक सी रहती है, जिसका वर्णन नहीं किया जा सकता। सिय राम मैं सब जग जानी, करहो प्रणाम जोर जुग पानी। राम राम जय राजा राम, राम राम जय सीता राम। अवलोकनि बोलनि मिलनि प्रीति परस्पर हास। भायप बल चहु बंधु की, जल माधुरी सुवास। चारों भाइयों का परस्पर देखना, बोलना, मिलना, एक दूसरे से प्रेम करना, हंसना और सुंदर भाईपन इस जल की मधुरता और सुगंध है। आरति विनय दीनता मोरी, लघुता ललित सुवारि न थोरे। अद्भुत सलिल सुनत भुवनकारी, आस पियास मनोमल हारे। मेरा आर्त भाव विनय दीनता इस सुंदर निर्मल जल का कम हल्कापन नहीं है, अर्थात अत्यंत हल्कापन है। यह जल बड़ा ही अनोखा है, जो सुनने से ही गुण करता है और आशा रूपी प्यास को और मन को मैल को दूर कर देता है। राम सुप्रेम ही पोषत पानी, हरत सकल कल कलुष गलानी। भव श्रम शोषक तोषक तोषा, समन दुरित दुख दारिद दोषा। यह जल श्री रामचंद्र जी के सुंदर प्रेम को पुष्ट करता है, कलयुग के समस्त पापों और उनसे होने वाली ग्लानि को हर लेता है, संसार के श्रम को सोख लेता है, संतोष को भी संतुष्ट करता है, पाप ताप दरिद्रता और दोषों को नष्ट कर देता है। काम कोह मद मोहन सावन, विमल विवेक विराग बढ़ावन। सादर मज्जन पान किए ते, मिटहि पाप परिताप हिए ते। यह जल काम क्रोध मद और मोह का नाश करने वाला और निर्मल ज्ञान और वैराग्य बढ़ाने वाला है। इसमें आदर पूर्वक स्नान करने से और इससे पीने से हृदय में रहने वाले सब पाप ताप मिट जाते हैं। जिन एहि बार न मानस धोए, ते कायर कलि काल बिगोए। तिसित निरख रवि कर भव बारी, फिर यही मृग जिम जीव दुखारे। जिन्होंने हम राम सुयस रूपी जल से अपने को हृदय में नहीं धोया है, वे कायर कलिकाल के द्वारा ठगे गए हैं। जैसे प्यासा हिरण सूर्य की किरणों के रेत पर पड़ने से उत्पन्न हुए जल के भ्रम को वास्तविक जल समझकर पीने को दौड़ता है, जल न पीकर दुखी होता है, वैसे ही वे कलयुग से ठगे जीव भी दुखी होंगे। मति अनुहार सुवार गुण, गन गनी मन अनुआय। सो मेरे भवानी शंकर रहे, कहे कवि कथा सुहाय। श्री राम मैं सब जग जानी, करहु प्रणाम जोर जुग पानी। अपने बुद्धि के अनुसार इस शुद्ध जल के गुणों को विचार कर उसमें अपने मन को स्नान कराकर और श्री भवानी शंकर जी को स्मरण करके कवि तुलसीदास जी सुंदर कथा कहता है। अब रघुपति पद पंकरहु, ही नर पाए प्रसाद। कहूँ जुगल मुनि बर करे, मिलन सुभग संवाद। मैं अब श्री रघुनाथ जी के चरण कमलों को हृदय में धारण कर और उनका प्रसाद पाकर दोनों श्रेष्ठ मुनियों को मिलन का सुंदर संवाद प्रस्तुत करता हूँ। श्री राम मैं सब जग जानी, करहु प्रणाम जोर जुग पानी। राम राम जय राजा राम, राम राम जय सीता राम। भरद्वाज मुनि बसई प्रयागा, तिनहि राम पद अति अनुरागा। तामस समदम दया निधाना, परमानत पद परम सुजाना। भरद्वाज मुनि प्रयाग में बसते हैं और उनका श्री राम जी के चरणों में अत्यंत प्रेम है। वे तपस्वी हैं, निर्ग्रहित चित, जितेंद्री, दया के निधान, परमार्थ के मार्ग में बड़े ही चतुर हैं। माघ मकर गत रवि जब होई, तीरथ पति आव सब कोई। देव तनुज किन्नर नर श्रेणी, सादर मच्चई सकल त्रिवेणी। माघ में जब सूर्य मकर राशि में जाते हैं, तब सब लोग तीर्थराज प्रयाग
में आते हैं। देवता, दैत्य, किन्नर और मनुष्यों को समूह सब आदर पूर्वक त्रिवेणी में स्नान करते हैं। पूजे माधव पद जल जाता, परस अखय बटो बरस हर्ष गाता। भरद्वाज आश्रम अति पावन, परम रम्य मुनि बड़े मन भावन। श्री बेणी माधव जी के चरण कमलों को पूजते हैं। अक्षय वट का स्पर्श कर उनके शरीर पुलकित होते हैं। भरद्वाज जी का आश्रम बहुत ही पवित्र, परम रमणीय और श्रेष्ठ मुनियों के मन को भाने वाला है। तहाँ होए मुनि ऋषि समाजा, जाहे जे मज्जन तीर्थ राजा। मज्जय प्रात समेत उछाहा, कहे परस्पर हरि गुण गाहा। तीर्थ राज प्रयाग में जो स्नान करने जाते हैं, ऋषि मुनियों का समाज वहां जुटता है। प्रातः काल सब उत्साह पूर्वक स्नान करते हैं, फिर परस्पर भगवान के गुणों की कथा सुनते हैं और कहते हैं, ब्रह्मा निरूपण धर्म विधि, बर नहीं तत्व विभान। कहीं भगति भगवंत के, संजत ज्ञान विरान। ब्रह्म का निरूपण, धर्म का विधान, तत्वों का विभाग का वर्णन करते हैं। ज्ञान वैराग्य से युक्त भगवान की भक्ति का कथन करते हैं। श्री राम मैं सब जग जानी, करहु प्रणाम जो रिजग पानी। राम राम जय राजा राम, राम राम जय सीता राम। यही प्रकार बरी मांग नहाए, पुनि सब निज निज आश्रम जाए। प्रति संवत यति होई आनंदा, मकर मंजिर गौ नए मुनि वृंदा। इसी प्रकार माघ के महीने में भर में स्नान करते हैं और फिर सब अपने अपने आश्रमों को चले जाते हैं। हर साल वहां इसी तरह बहुत आनंद होता है। मकर में स्नान करके मुनि गण चले जाते हैं। एक बार भरी मकर नहाए, सब मुनि से आश्रमन सिरहाए। जागवलिक मुनि परम विवेकी, भरद्वाज राखे पद टेकी। एक बार पूरे मकर भर स्नान करके सब मुनीश्वर अपने अपने आश्रमों को लौट गए। परम ज्ञानी याज्ञवल्क्य मुनि की चरण पकड़कर भरद्वाज जी ने रख लिया। सादर चरण सरोज पखारे, अति पुनीत आसन बैठारे। कर पूजा मुनि सुजस बखाने, बोले अति पुनीत मृदुबानी। आदर पूर्वक उनके चरण कमल धोए और बड़े ही पवित्र आसन पर उन्हें बैठाया। पूजा करके मुनि याज्ञवल्क्य जी के श्रेयस का वर्णन किया और फिर अत्यंत पवित्र और कोमल वाणी से बोले, नाथ एक संशय बड़ मोरे, करगत वेद तत्व सब तोरे। कहत सो मोहि लागत भय लाजा, जो न कहूं बड़ होई काजा। हे नाथ, मेरे मन में एक बड़ा संदेह है। वेदों का तत्व सब आपके मुट्ठी में है, अर्थात आप ही वेद का तत्व जानने वाले होने के कारण मेरा संदेह निवारण कर सकते हैं। पर इस संदेह को कहने से मुझे भय और लाज आती है। भय इसलिए कि कहीं आप यह न समझे कि मेरी परीक्षा ले रहा है। लाज इसलिए कि इतनी आयु बीत गई, अब तक ज्ञान न हुआ। यदि नहीं कहता तो बड़ी हानि होती है, क्योंकि अज्ञानी बना रहता हूं। श्री राम मैं सब जग जानी, करहु प्रणाम जोर जुग पानी। संत कहीं असनीति प्रभु, सुति पुराण पुनि मुनि गाँव। होय न विमल विवेक हरे, गुर सन किए दुराम। श्री राम मैं सब जग जानी, करहु प्रणाम जोर जुग पानी। हे प्रभु, संत लोग ऐसी नीति कहते हैं और वेद पुराण तथा मुनिजन भी यह बतलाते हैं कि गुरु के साथ छिपाव करने से हृदय में निर्मल ज्ञान नहीं होता। श्री राम मैं सब जग जानी, करहु प्रणाम जोर जुग पानी। राम राम जय राजा राम, राम राम जय सीता राम। राम राम जय राजा राम, राम राम जय सीता राम। राम राम जय राजा राम, राम राम जय सीता राम। राम राम जय राजा राम, राम राम जय सीता राम। राम राम जय राजा राम, राम राम जय सीता राम। राम राम जय राजा राम, राम राम जय सीता राम। राम राम जय राजा राम, राम राम जय सीता राम। राम राम जय राजा राम, राम राम जय सीता राम। बोलो विष्णु भगवान की जय, बोलो नारायण देवता की जय, बोलो शिव जी की, बोलो पार्वती माता की जय, बोलो ब्रह्मा जी सरस्वती माता की जय, विष्णु भगवान की जय, बोलो लक्ष्मी माता की जय, बोलो शिव गौरी माता की जय, बोलो दुर्गा मैया की जय, बोलो 64 योगिनी माता की जय, समस्त देवी देवताओं की जय, मेरे पूर्वज देवताओं की जय,
मेरे जन्म देने वाले माता पिता की जय, मेरे कर्म के माता पिता की जय, धर्म के माता पिता की जय। बोलो सभी मेरे पूर्वजों की जय, मेरे देवतुल्य पूर्वजों की जय। जय जय श्री राम। बोल सियावर रामचंद्र की जय। ओम बलि महादेव की जय।